दोस्तों, इस रोड पर माइनक्राफ्ट का पुतला बना दिया जाता है ताकि इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और सऊदी अरब के बीच कार रेस हो सके। जो भी देश की कार माइनक्राफ्ट के पुतले को पार करेगी उसे विनर बना दिया जाएगा। रेस के लिए सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया की कार फुल स्पीड से जाती तो है, लेकिन ये बीच में ही दम तोड़ देती है और रेस हार जाती है। अब नंबर 2 पर सऊदी अरब की कार भी फुल स्पीड से जाती तो है, लेकिन इसका भी हाल ऑस्ट्रेलिया के कार जैसा ही होता है, ये भी रेस हार जाती है। दोस्तों, अब बारी है हमारे प्यारे देश इंडिया की, लेकिन उससे पहले दूसरे देश वाले तो इंडिया के लिए लाइक नहीं करते, लेकिन आप तो इंडिया से हो, तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में जय हिंद लिख देना। इंडिया की कार फुल स्पीड से जाकर माइनक्राफ्ट को पार करके रेस जीत जाती